जी अस्सलाम वालेकुम रोजमर्रा की ज़िंदगी में हम बहुत सारे काम हैं जो हम कर रहे होते हैं इन्हें हम लगातार कर रहे होते हैं मुसलसल कर रहे होते हैं जैसे कि खाना पीना सोना जागना उठना बैठना घर से बाहर जाना घर में वापस आना अगर इन तमाम कामों को हम सुन्नत के मुताबिक कर लें और इन तमाम कामों से मुतलका जो मसनू दुआएँ अगर वो हम पढ़ लें तो हमें दोहरा अजर मिलेगा सुन्नत के ज़िंदा करने का सवाब अलग मिलेगा जैसे कि हती मुबारक में आता है उसके मफह में कि जो शख्स मेरी सुन्नत को जिंदा कर दे उसे सौ शहीदों के बराबर अजर अता किया जाएगा ये काम हमने तमाम करने हैं और हम करते रहेंगे लेकिन अगर हम इन्हें सुन्नत के सांचे में डाल लें तो हमारी ज़िंदगी भी पुरसकून हो जाएगी और बासादत हो जाएगी बाबरकत हो जाएगी आठ बुनियादी सुनतें हैं और आठ बुनियादी काम हैं जो हम मुसलसल कर रहे होते हैं अगर हम उन आठ बुनियादी कामों को सुनत के मुताबिक कर लें तो बेशुमार सुनतें हैं जो ज़िंदा हो जाएंगी। मैं ये जानता हूँ कि आपको ये तमाम काम सुनत के मुताबिक करने आते हैं मैं सिर्फ़ आपकी तवज्जो इन कामों की तरफ करने के लिए आया हूँ पहला काम है खाना खाना हमारी ज़िंदगी का नायत अहम हिस्सा है हम रोज़ाना कई दफ़ा खाना खाते हैं लेकिन अगर इस खाने को अहम सुन्नत के मुताबिक खाया जाए तो हमारी ज़रूरत भी पूरी हो जाएगी और सुन्नत भी ज़िंदा हो जाएगी आप दस्तर ख़ान बिछाते हैं पहले अपने हाथ धो लें और उसे खुश्क किए बगैर किसी भी कपड़े से खुश किए बगैर दस्तर खान पर बैठ जाएँ खाना शुरू करने से पहले बिसमिल्लि वाला ला ये दुआ पढ़ लें और खाना शुरू कर दें खाना बर, -बर बरकत हो जाएगा और शैतान इस खाने में आपके साथ शामिल नहीं हो सकता अगर खाने के दरमियान में कहीं दुआ याद आ जाए शुरू में पढ़ना भूल गए तो बिस में हो व आखिर हो यह दुआ पढ़ लें जब आपने खाना ख़त्म कर दिया तो हदीस मुबारका में तीन से चार दुआएँ बड़ी मशहूर व मरूफ़ हैं उनमें से कोई भी दुआ पढ़ सकते हैं जो ज़्यादातर दुआ पढ़ी जाती है वह है अल्हदलाना वसआना वजा अलमिनमस्सलिम ये दुआ पढ़ लें दुआ के पढ़ने पर पिछले सारे गुना माफ़ हो जाएंगे और खाना खाने के बाद हाथ धो लें और उसे किसी खुश कपड़े से खुश कर लें इसी तरह हमारी ज़िंदगी में सोना नहायत अहम अमल है हम छः से आठ घंटे रोज़ाना सोते हैं अगर ये सोना भी आयन सुन्नत के मुताबिक होगा तो हमें सोने का अजर अलग मिलेगा और सुन्नत के ज़िंदा करने का अजर मिलेगा याद रखिएगा कि सुन्नत ही असल जिंदगी है अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे लाइक और सब्सक्राइब कर लें मैं ऐसी मुफीद मालूमी और इस्लामिक वीडियोज़ बनाता रहता हूँ आप बिस्तर पर गए आप बिस्तर पर लेटने का इरादा कर चुके हैं दाई करवट पे लेट जाएं और ये दाया हाथ इसे सर के नीचे ऐसे रख लें और दुआ पढ़ लें अल्लाहुम्मा बिस्मिका अबू व अहिया बस्मी बिस्मिका अम्बो व आहिया अगर ये दुआ आपको याद है तो बहुत अच्छा है और अगर नहीं याद तो ये स्क्रीन पर नीचे ये दुआएँ सारी आएंगी इन दुआओं को आप देख कर याद कर सकते हैं सारी रात आप सोए और जब आप सुबह बेदार हुए बिस्तर पर बैठे बैठे बेड पर बैठे बैठे आप दुआ पढ़ें अलहमद लजिहाना बाद दमाँ अमातना व इले नशह यह बेदार होने के बाद की दुआ है ये दुआ पढ़ लेंगे सारी रात का सोना इबादत में शुमार होगा इसी तरह हमारी तीसरी नहायत अहम ज़रूरत है वाशरूम में जाना और आज कल वाशरूम में जाने की दुआओं का एहतमाम खास तौर पर खुद भी करें और बच्चों से भी इन दुआओं को याद ज़रूर करवाएँ क्योंकि आज कल हमारे तमाम घरों में अटैच वाशरूम है बाथरूम हैं जो कमरे के साथ जुड़े हुए होते हैं याद रखें कि वाशरूम शैदान की अमाजगह है और शरीर जिनों की अमाज गाह है अब यहाँ पर दुआ का पढ़ना नहायत ज़रूरी आप वाशरूम के दरवाज़े पर आएँ बायां पाँव वाशरूम के दरवाज़े पर रखें और ये दुआ पढ़ लेंज़ुबी का मिनल ख़ूब वलखबाइस ये दुआ पढ़ कर वाशरूम में दाखिल हो जाएं अपनी हाजत से फ़ारिग होने के बाद जब आप वाशरूम से बाहर आएँ बाहर आके दायां दाया पाँव बाहर निकाल के बाहर आ जाएँ और दुआ पढ़ें गुफ़रा निका अजहबा अन वानी वा य ये दुआ पढ़ लेंगे हमारी हाजत भी पूरी होगी और हमें जो है इस पर अजर व अलग मिलेगा हज़रतली रजी अल्लान से किसी ने पूछा गया कि आप कितनी इबादत करते हैं और कब इबादत करते हैं तो हजरतली रजी अल्लाह ने फरमाया था कि हम चौबीस घंटे इबादत होते हैं क्योंकि हमारा हर अमल जो है वो सुन्नत के मुताबिक होता है इसी तरह हम घर से बाहर जाते हैं घर में वापस आते हैं ये नहाय अहम अमल है कई घंटे हम घर से बाहर रहते हैं अगर हम घर से बाहर जाते हुए घर से बाहर निकलते हुए सुन्नत के मुताबिक निकलेंगे तो हमारा ये सारा का सारा अमल भी जो है वो इबादत में शुमार होगा घर से बाहर निकलते हैं आप अपना बायाँ पाओ घर से बाहर निकालें और बाहर निकलते हुए जो है वो घर से बाहर निकलने की दुआ पड़े और हौला ला ला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ये दुआ पढ़ने पर चार इनामत का वादा है तेरी हिफाजत की गई तेरी किफ़ायत की गई तेरी हिरायत की गई और शैतान को तुझसे दूर कर दिया गया और जब हम सफ़र पर चले जाते हैं तो सफ़र से वापस आने के बाद जब घर में दाखिल हो रहे हैं तो घर में दायां पांव रखें सलाम करें और सुर अखलास एक दफ़ा पढ़ लें दरुशरीफ़ एक दफ़ा पढ़ लें यह अमल करने पर बसमिल्ला पढ़ने पर शैतान आपके साथ घर में दाखिल नहीं हो सकता और बिसमिल्ला सुर अखिलास और दरुशरीफ जो शख्स पढ़ लेता है उससे बेशुमार रिस्क का वादा किया गया है अब मसनूदा जो हदीस पाक में आती है घर में दाखिल होने की वो पढ़ लें अमाम मिन खैर मऊल जी व खैर मुखर ربنا توكلنا ये दुआ पढ़ लें और घर के अंदर दाखिल हो जाए इसी तरह मेरे दोस्तों हम जो भी काम करें उसे सुन्नत के मुताबिक करने की कोशिश करें हम लिबास पहनते हैं लिबास हमारी जिंदगी का नायम हिस्सा है लिबास पहनते हुए भी सुन्नत का अहतमाम करेंगे तो जितनी देर तक हम वो लिबास पहन कर रखेंगे हमें सुन्नत का अजर मिलता रहेगा जब आप लिबास पहनते हैं उसे दाएं साइड से शुरू करें यानी कि राइट साइड से आप सबसे पहले कमीज या शर्ट पहने या राइट साइड में जो है वो दाएं साइड वाले बाजू में या आस्तिन जो है वो दाएँ साइड से शुरू करें दाएँ साइड वाले बाजू में दाएँ आस्तिया को डालें और बाएँ साइड वाले बाजू में बाई आस्तीन को डाल लें और उसके बाद जो है वो कमीज को सर के ऊपर से घुमा कर ले आए जिसमें लहमान रहीम पढ़ लें इसके बाद जो आपकी शलवार है या आपकी पेंट ऐसे जो है वो दाई साइड वाली टाँग जो है वो पहले जो है वो पेंट में डालें दाई साइड वाली और बाई साइड वाली जो है वो टांग उसे बाई साइड वाली पेंट में या शलवार में डाल दें और उसके बाद जो है वो इसकी दुआ पढ़ लें अली से बाग में तीन चार दुआएं हैं जो दुआ आपको आती है वो पढ़ लें मशहूर है अलहमदिल्लाधि कसानी आजा वर्जा कन ही मिनला कुआ इसके अलावा भी हैं एक दो दुआएं जो दुआएं आपको आसानी से याद हों वो आप पढ़ लें ये नीचे भी ये दुआ जो है वो आ रही है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे लाइक और सब्सक्राइब कर लें और इसे जो है वो आगे सदका जारिया समझ कर शेयर कर लें इसी तरह जब आप लिबास को उतार रहे हैं तो ये उलट कर लें यानी पहले आपने शलवार और पेंट उतारनी है बाई साइड से पहले उतारें फिर दाई साइड से उतारें और फिर इसी तरह कमीज में कमीज उतारते हुए वो भी बाई साइड से पहले ये आस्तीन और फिर दाई साइड वाली आस्तीन उतारे और उसके बाद कमीज उतार लें मेरे दोस्तों को मस्जिद में जाना ये भी एक नहायत अहम अमल है मस्जिद में जाने का मैंने प्रैक्टिकल तरीका बताया जो इस वीडियो में आखिर में आएगा उसे भी देखें मस्जिद में जाने का सुन्नत अमल आपको समझ आ जाएगा थोड़ा सा इसे समझना पड़ेगा लिबास उतारते हुए बिस्मिल्लाह लाजमी पढ़ लिया करें और बिसमिल्ला भी आप पढ़ सकते हैं यह मैंने आठ आज बुनियादी आपसे मसनू दुआएं जिक्र की हैं और मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप इन लोगों को याद भी कर लेंगे और इसे आगे भी शेयर करेंगे इन वाली वीडियो में मैं इस पर मुसल बात करता रहूँगा रमज़ान मुबारक के हवाले से मैंने नहाय अहम वीडियो बनाई है वो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं उसका लिंक मैं ये आई लिंक में जो है वो दे रहा हूँ आप वहाँ से जाकर यह वीडियो मुलाजा कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी को सुनत के मुताबिक ढालते रहें कि सुनत यसल जिंदगी है और मेरे नबी सल वम से मोहब्बत की अलामत है अल्लाह पाक हम सब को अमल की तोहफी का दाफर मस्जिद में दाफिल होने का सुंदर तरीका मस्जिद का दरवाजा है आप आए मस्जिद के दरवाजे पर मस्जिद के दरवाजे से आपने बाहर उतारे आपने क्या करना बाया पाँव पहले निकाल के जूते के ऊपर रखें दाया पाँव दोबारा उतार के जूते के ऊपर रखें अब ये दाया पाँव मस्जिद के अंदर दाखिल करें और ये दुआ पढ़े दूरू शरीफ आसमिल वसलाम रसूल आफ्ता ये दोनों पाँव आपके मस्जिद के अंदर आ जाएंगे ये मस्जिद में दाखिल होने का सुंदर तरीका आप मस्जिद से जो है वो बाहर आने का आप सुंदर तरीका जो है वो देख लें आइए मस्जिद से बाहर आपके जूते पड़े आप आए आपने बाया पांव इस जूते के ऊपर रखना है बाएं जूते के ऊपर और आपने पढ़ना है बिस्मिल वसला तो वसलम रसोल्ला असअलू का मिन फ़र्ज ली और ये दाएं पाऊँ दाएँ जूते में जो है वो डाल देंगे और उसके बाद बाया पाऊँ बाएँ जूते में डाल दें ये सुन्नत तरीका मस्जिद से बाहर आने का